ये देखो मैंने ये बना के दादा के पास सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय ब्लॉग। तो मैं नहा धो के हो चुकी हूँ एकदम फ्रेश। तो गुड मॉर्निंग आपको, सॉरी मैं बोलना भूल गई। इससे पहले चाय नाश्ता कर लिया था, लेकिन ब्लॉग अब स्टार्ट कर रही हूँ। अब मैं जा रही हूँ जल्दी से फटाफट पूजा करने के लिए। पहले मंदिर साफ वाफ करना है, फिर पूजा करूँगी। ये भी हमारे छोटे साहब जी सो रहे हैं। सो इसे हो चुकी है सर्दी। उसके पास वो रख रखी है अजवाइन, लहसुन थोड़ा गर्म करके तो उसकी पोटली बना के उसके पास रखे, ताकि उसकी स्मेल उसके नाक में जाए तो सारी जो उसकी सर्दी हो रही है वो ठीक हो जाएगी। तो मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए। चलो आपको दिखाती हूँ। Two hours later. हाँ बोलो, का भाई हाँ श्रेयान, तो मेरे क्या हुआ? हाँ मेरे बर्थडे को सुबह सुबह बातें करनी है तुम्हें? हाँ सुबह सुबह बातें करनी है, इतनी शादी करनी है? किसी करोगे मम्मा से? हाँ मम्मा जी बातें करोगे सुबह सुबह, मम्मा जी बातें? ओ मेरे बेटा बातें करेगा मम्मा से, इतनी शादी। आज तुम्हारी बातों से ही गुड मॉर्निंग हो गई सबकी, है ना? सबकी गुड मॉर्निंग हो गई तुम्हारी बातों से, यही ना? स्माइल करके दिखाओ सबको। हाँ सबको स्माइल करके दिखाओ, जल्दी से स्माइल करके दिखाओ। अच्छी वाली हाँ, सुंदर सी पारू सी। 5 hours later. पूजा करने के बाद मैंने खाना वाना बना के खा पी के सो गए। अब मैं सो के उठी हूँ और रात की बात मैं बताती हूँ। मेरी श्रेयान को हो गया था कफ, तो उसकी मैं आपको ट्रिक बता दूँगी। मतलब विक्स बनाई थी, देखी थी मैंने, और कहते हैं कि अजवाइन की पोटली वो सब मैं आपको क्लिप वीडियो में भेज दूँगी। मेरी श्रेयान की हो गई थी बहुत ज़्यादा तबीयत खराब, वो सांस नहीं ले पा रहा था बिल्कुल भी। तो फिर मैंने फ़ोन में एक क्लिप देखी थी, तो फिर मैंने उसको लगाया। उसके 2 घंटे के बाद मेरी श्रेयान को आराम मिल गया था। कब से सांस ही नहीं ले पा रहा था, ना वो फीड कर पा रहा था सही से, और रोए जा रहा था, सो भी नहीं रहा था। और पीछे दिख रहा होगा कोई आपको गेम खेलते हुए, तो आप इन्हें तो मतलब गेम खेलवा लो दुनिया भर का। अभी श्रेयान सो रहा है आराम से, पेट बीट करके। पोटली अजवाइन के छोटे बच्चों के लिए बहुत सारे फायदे होते हैं। स्पेशली सर्दी जुकाम खांसी में अजवाइन की पोटली बहुत ही जल्दी बच्चे की सर्दी जुकाम खांसी को ठीक कर देती है। अजवाइन की पोटली बनाने के लिए आपको चाहिए 2 बड़े चम्मच अजवाइन के। इसमें 3 से 4 लहसुन की कली छील कर डाल दीजिए और इसे अच्छे से भूनिए। जब इसमें से धुआं निकलने लगे तो गैस को बंद कर दीजिए। एक साफ हैंकी लीजिए और इसमें अजवाइन और लहसुन जो हमने भूना है इसमें डाल दीजिए। आप इसमें 2 छोटी क्यूब्स कपूर की भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसे बंद कर दीजिए और रबर बैंड से बांध दीजिए। अब ये तैयार है अजवाइन की पोटली। अब इस अजवाइन की पोटली को आपको कैसे बच्चे के ऊपर यूज करना है ये ध्यान से सुनिए। अगर बच्चे के सीने में कफ जमा है तो इस अजवाइन की पोटली को लीजिए, अपने हाथ पे चेक करिए ये ज्यादा गर्म ना हो। हल्की गर्म है तो बच्चे के सीने पर इससे सिकाई कर दीजिए। इससे बहुत ही जल्दी बच्चे का कफ बाहर निकल जाएगा। और अगर बच्चे की बहती नाक है या सांस लेने में बच्चे को दिक्कत हो रही है सर्दी जुकाम खांसी की वजह से, तो इस पोटली को बच्चे के सिर के पास रख दीजिए और हर आधे घंटे में आपको इससे बच्चे को सुंघाना है। इससे बहुत ही जल्दी बच्चे की सर्दी जुकाम खांसी ठीक होगी। नेक्स्ट और बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है 0 to 6 मंथ के बच्चों के लिए लहसुन की कली की माला बनाना। बेबी विक्स आप घर पर ही बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको चाहिए 1 चम्मच देसी घी और 4 क्यूब्स कपूर के। क्यूब्स छोटे वाले जो कपूर के आते हैं वो। इसके बाद एक पैन में घी को लीजिए और इसे गर्म होने दीजिए। जब घी पिघल जाए तो इसमें 4 क्यूब्स कपूर के डाल दीजिए और इसे पिघलने तक गर्म होने दीजिए। जब कपूर के क्यूब्स मेल्ट हो जाएं, गैस को बंद कर दीजिए और इसे ढककर रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो एक डिब्बे में से पलट लीजिए और डिब्बे को तुरंत बंद कर दीजिए। ये तैयार है घर पर बच्चों के लिए विक्स। आप 15 डेज से बड़े बच्चे पे ये अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन 15 डेज से 1 मंथ तक के बच्चों के लिए आपको केवल पैर के तलुए पे ही इसे अप्लाई करना है। और जब बच्चा सोने जा रहा है तो उस केस में इसे अप्लाई करिए, फिर बच्चे के पैर को ढक दीजिए। आप बच्चे को सॉक्स पहना दीजिए। और अगर बच्चा 1 मंथ से बड़ा है तो उस केस में आप
थोड़ा सा विक्स लीजिए, बच्चे के सीने पे लगाइए, बच्चे की पीठ पे लगाइए और पैर के तलवे में लगाइए। तो आप सबने वीडियो देख ही ली होगी कि क्या कहते हैं घर में कैसे उन्होंने बना के हर आधे घंटे के बाद बच्चे को सुलाते रहना, उससे जो उसका कफ है वो सांस नहीं ले पाता वो सब ठीक हो जाएगा। विक्स थी बच्चों की तो निकाल लिया था, इसके अंदर है जैसे मतलब विक्स टाइप हो गया, तो बच्चे के पैर में लगा दी दोनों साइड और छाती में लगा दी, यहाँ पर सीने में, और पीछे मैंने बैक पे लगा दी थी। तो श्रेयान को सुकून मिल गया था और वो जो पोटली है उससे मैंने उसको मतलब थोड़ी देर में उसको सुंघाती रही थी, तो उससे उसको सुकून मिल गया, सो रहा है आराम से। वरना तो रात को इतना रोए जा रहा सो ही नहीं रहा था, रात को 2-3 बजे सोया है। A few moments later. यहाँ पर उड़ गया है मेरा श्रेयान, अब इसको भुक्की लगी है। और जो मैं आपको पोटली बता रही थी, तो ये देखो मैंने ये बना के इसके यहीं पर ही रख रखी थी ताकि ये सांस ले और मतलब इसकी स्मेल जो है इसके जाती रहे। मतलब अभी भी सांस ले रहा है, ये आपको आवाज़ आ रही होगी तो, लेकिन अब जैसे पहले रुक रुक के ले रहा था ना, ले भी नहीं पा रहा था, आवाज़ सी आ रही थी तो, लेकिन अब ठीक है। शनी शनी बेटी उग गई, बुक्की लगी, मेरे बेटे को बुक्की लगी। हाँ मेरे बेटा। अगर हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा आप बच्चों को बाहर की दवाइयाँ ना दें तो बेहतर रहेगा, घर की यही सब चीज़ें करें और अपना ही कहते हैं अपनी ही फीड कराएं। शानी शानी ओ मम्मू बना ली, बुक्कू क्या माल है मम्मू बनानी। शानी तो बुक्की लगी, मेरे बेटी को बुक्की लगी। चलो अभी मिलेंगे, कह दो अभी मिलेंगे थोड़ी देर में। सो आज बनेगी आलू गाजर मटर की सब्जी। जल्दी से जल्दी इन सब्जियों को जल्दी से काटते हैं। मैंने यहाँ पर सब्जी काट रही थी, मैं श्रेयान को दिखाती हूँ। उसके पापा गेम खेल रहे हैं और वो हंस रहा है। शानी ताबई मैं तुमसे बात टोली करने आई हूँ, मैं डैडा से बात करने आई हूँ। डैडा ललित का सुअर बना देगा, देखियो एक फुट वाला। शानी शानी गुड मॉर्निंग हो गई, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। किसके पास है? डैडा के पास है, डैडा के पास है। मैं शानी डैडा के पास है। तू भी गन चलाएगा हैं? तू भी पबजी खेलेगा? मिशानी पबजी खेलेगी। 2 hours later. शानी तूने मेरी भी लूट ली। गुए गंदे बच्चे ने थूक निकाल रखा है। यही सब सीखियो है ना, यही छप सीखियो। यही छप सीखियो, थूक निकालना। थूक निकालना। गगुए ओए गगुए ओए गगुए ओ मेरी शानी। स्कूटर चला रहा है, स्कूटर। गगुए गगुए मेरी बेटी हो मेरी शानी। मम्मा मम्मा गगुए मम्मा श्रेयांती मम्मा। हाँ मम्मा को आवाज दो। एक दो दिन में नानी के घर पे जाएगा, नानी से मिलेगा। अच्छा जी, अच्छा नानी से मिलेगा। अच्छा चुज्जी खाएगा नानी के घर पे? क्या खाएगा? बहुत सारी चीजें। गुए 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 शानी। A few moments later. ओए देख बेटी, ओए मम्मा ते याद चिड़ियाना आ गया। चिड़िया मम्मा ते याद आ गया। मेरी बेटा मेरी जान मेरी बेटी। देखियो शाना मेरी जानी है जो मेरी जानी। खा जा मम्मा को, खा जा मेरी जानी है जो जान। 5 hours later. How doing? गए ओ बेटे, ऐसे करके इतनी देर से तो जगा हुआ है।
हाँ कितनी देर हो गई तुझे पता है? नहीं सोना, इतनी रात में बातें करेगा। ओहो अच्छे अच्छे करेगा। जानिए ओ मैं बेटा कह दो डोंट डिस्टर्ब, मुझे बातें करने दो। हाँ कह दो डोंट डिस्टर्ब। कह दो हाथ नहीं लगाना, डोंट टच। कह दो डोंट टच। कह दो करो। यहाँ मैं बैठी। मैं जान। हाँ गगुए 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 मैं इसको गिग ये रगड़वा गिग गिगी देख चल श्रेयान छोड़ नन्नू कर मादे जान बैत माल जान शान 12 बजे देख लो, इसे नींद नहीं आ रही इसे लड़के को। बाय बाय कर दो सबको, बाय बाय। ठीक है तो बाय बाय, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर दोबारा मिलेंगे। चलो बाय बाय कर दो, बाय बाय कह दो, छो जाओ, गुड नाइट कह दो, गुड नाइट कह दो सुन, कह दो बाय बाय, गुड नाइट। Audio Jungle.